सबसे पहले तो आप लोग ये वीडियो देखिए, ये खा रहा है, अभी इसके मुंह पे मार दिया। और उसके बाद आप लोग ये वीडियो देखते रहिए। ये चाइनीज लोग है ना, ये चाइनीज लोग किसी से कम नहीं होते। अभी देखना फिर खाने लगा, अभी देखना फिर चिढ़ाने लगेगा इसको, चप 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 करने की आवाज। देखो चिढ़ा रहा है इसको। अब देखो इसके पीछे पीछे दौड़ेगा। अब देखो ये हाथ जोड़ रहा, मत चिढ़ा, फिर भी वो नहीं मानेगा। अभी देखना फिर मान गया। अभी देखना फिर से आएगा इसके पास और वैसे फिर करने लगेगा। ये फिर ये खाने लगा, ये खाने लगा ना, अभी देखना क्या? फिर वो फिर करने ये क्या बक रहे हो मादरचोद?